पर स्टोर है साथ में, और यहाँ पर ही रोड टेस्ट मैंने देना है। ये मैनीटोबा है। दें जी, हम आ चुके हैं यहाँ पर। अब मैं बंद करने लगा हूँ अपना मोबाइल। वन आवर लेटर। अब जी मैंने अपना रोड टेस्ट है वो क्लियर कर लिया, और ये मेरे हाथ में है जी। मैं अपना टेस्ट क्लियर कर लिया, याहू। और फाइनली मेरे पास अपना लाइसेंस है। अब मैं गाड़ी अकेला चला सकता हूँ। और ये बाइजन पर मेरा टेस्ट था, ये मेरे हाथ में है जी सारा टेस्ट, जो मुझे उन्होंने दे दिया लाइसेंस। और ये बलजीत पाजी हैं जी, जिन्होंने मुझे गाड़ी सिखाई है जी, और आज मेरे साथ आए थे ये टेस्ट देने के लिए। और अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है जी, मैंने ये अपना जो टेस्ट है वो पास कर दिया। ये है जी बलजीत पाजी, इनका मोगा ड्राइविंग स्कूल के नाम से इनका ड्राइविंग स्कूल है यहाँ विनीपेग में, यहाँ पर ये चलाते हैं जी। पाजी बहुत बहुत शुक्रिया, पाजी तुहाडा बहुत बहुत शुक्रिया, तुसी टाइम दिता बड़े शॉर्ट नोटिस के उत्ते, ते तुसी अज मेरा टेस्ट दवाया, ते अज इंशाल्लाह असी पास कर गए जी। ते बलजीत पाजी अपने पंजाब दे ने, चढ़दे पंजाब दे, असी लहंदे पंजाब दे आ गए। ते पाजी कित्थे दे आ गए जी भला? ਅਸੀਂ ਫਰੀਦਕੋਟ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਤੋਂ। ਫਰੀਦਕੋਟ ਦੇ ਆ ਗਏ ਜੀ। ਫਰੀਦਕੋਟ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਜੀ, ਪਾਕ ਪਤਨ ਵਾਲੇ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਫਰੀਦਕੋਟ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਬਣੇ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਘਰ ਤੋਂ 40-45 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਭੈਣ ਉੱਧਰ ਵਿਆਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਪਾਕ ਪਤਨ ਸ਼ਰੀਫ। ਤੇ ਦੂਜਾ ਬਾਰਡਰ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲਾ, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਵਾਲਾ, ਹਸੈਨੀਵਾਲ? ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਵਾਲਾ ਲੱਗਦਾ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮਿੰਚਨਾਬਾਦ, ਬਾਬਲ ਨਗਰ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਨੇੜੇ ਲੱਗਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ। ਅਸੀਂ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਇਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਬਾਰਡਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਠੀਕ ਠੀਕ, ਹਸੈਨੀ ਵਾਲਾ ਬਾਰਡਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ, ਉੱਥੋਂ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆ, ਠੀਕ ਠੀਕ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਗੰਡਾਪੁਰ ਦਾ ਬਾਰਡਰ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਗਾਲ ਦਾ। ਲਓ ਜੀ, ਅੱਜ ਪਾਸ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ ਅਸੀਂ ਟੈਸਟ, ਮੈਂ ਅਤੇ ਬਲਜੀਤ ਭਾਜੀ ਹੁਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਘਰ, ਅਤੇ ਸ਼ੁਕਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਾਸ ਕਰ ਲਿਆ ਫਾਈਨਲੀ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਬਸ ਫੁੱਲ ਸਟੇਜ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਲਾਇਸੈਂਸ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ 2 ਵੀਕਸ ਦੇ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਅਸਲ ਘਰ ਦੇਣਗੇ ਕੰਪਿਊਟਰਾਈਜ਼, ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ। ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਹੁਣ ਦਾ ਸਪੋਰਟ ਖਰੀਦ ਸਕਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਆਪਣੀ ਖਰੀਦ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੇਖਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ। ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, 15 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਲੱਭਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਜੀ। ਲਓ ਜੀ, ਆ ਟੈਸਟ ਦੇ ਕੇ ਅਤੇ ਬਲਜੀਤ ਭਾਜੀ ਮੈਨੂੰ ਲਾ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਪਾਸ ਕਰ ਲਿਆ ਮੈਂ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਬਹੁਤ ਅਹਿਸਾਨ ਹੈ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਵਗੈਰਾ ਆਪਣੀ ਲਵਾਂਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ ਕਿਹੜੀ ਲੈਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਵੇਂ ਲਈ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ ਰਹਾਂਗਾ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁੱਡ ਲੱਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਆਪਣਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਲਹਾਲ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਾਰਡ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਲਾਇਸੈਂਸ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਟੇਜ ਫੁੱਲ ਲਿਖ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, F5F ਬਣ ਗਿਆ। ਹੁਣ 2-3 ਵੀਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਕਾਰਡ ਡਿਲੀਵਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਕਾਰਡ ਡਿਲੀਵਰ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕਾਰਡ ਮੇਰਾ ਕੰਟੀਨਿਊ ਰਹੇਗਾ ਜੀ। ਲਓ ਜੀ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਚੱਲਣਾ ਘਰ, ਅਤੇ SC ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਣਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਆਪ ਜੀ, ਮੈਂ ਔਰ SC ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ SC ਕੋਲ ਟ੍ਰੀਟ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਆਪਣਾ ਜੋ ਵੋ ਰੋਡ ਟੈਸਟ ਹੈ ਵੋ ਕਲੀਅਰ ਹੁਆ, ਤੋ ਯੇ ਕਹਿ ਰਹੀ ਥੀ ਮੁਝੇ ਟ੍ਰੀਟ ਚਾਹੀਏ, ਤੋ ਹਮ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਪੋਪਾਇਜ਼ ਜਾਂ ਸਵਾਨ ਪੀਜ਼ਾ, ਇਨ ਦੋਨੋਂ ਮੇਂ ਸੇ ਜੋ ਵੀ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਪੋਪਾਇਜ਼ ਕਾ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜੀ ਪੱਕਾ, ਤੋ ਉਧਰ ਹੀ ਜਾਏਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਵੋ ਚੱਲ ਕਰ ਖਾਏਂਗੇ। ਤੋ ਚਲੇ, ਆਪਕੋ ਵੀ ਸਾਥ ਲੇਕਰ ਚਲਤੇ ਔਰ ਦਿਖਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਕਹਾਂ ਜਾਤੇ ਔਰ ਆਪਣਾ ਜੋ ਆਜ ਕਾ ਦਿਨ ਹੈ ਵੋ ਕੈਸੇ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰਤੇ ਹੈ। ये जी हमारी यहाँ से हम निकले हैं, और ये सेकंड गेट है, वहाँ से हम जा रहे हैं। ये हमारे सामने बियर स्टोर भी आ जी, ये बियर स्टोर बना हुआ है। अब मैं जा रहा हूँ जी, मेरे साथ चलते आए, और NW है उस जगह पर हमने जाना है। ये उसको ही पार्किंग में आकर अब खड़े हैं, ये सारा उधर ही चला है। ये इसे डिकोटा रोड कहते हैं, जो ये जो साथ चल रहा है, और साथ में प्लाजा है, ये जगह जो है वो डिकोटा है। अब मैं सड़क क्रॉस करने लगा हूँ, तो अभी ये मैं बंद करता हूँ, किसी गड्डी थल्ले ना आ जावा।
बिल्डिंग जो है वो हमारी है, वो कोपा है जाइए। अब जी मैं बाहर आकर खड़ा हो गया क्योंकि एक ही घर के दो आदमी अंदर नहीं खड़े हो सकते, तो उन्होंने कहा जी आप बाहर चले जाएं, तो फिर ऐसे है जो वो चीज़ें अंदर से ले रही है तो मैं बाहर आ गया हूँ, उसका वेट कर रहा हूँ। जैसे ही वो बाहर आती है तो मैं दिखाता हूँ आपको। कोविड की वजह से उन्होंने ये रिस्ट्रिक्शन लगाई हुई, अभी तो अंदर बैठने भी नहीं देते, पहले जब हम आए हैं तो पहले अंदर बैठकर खा लेते थे, अभी इन्होंने टोटल बंद कर दिया। आप रेस्टोरेंट वगैरह बैठ कर नहीं खा सकते, तो बस अभी वो लेडी उसने मुझे फ़ोन किया था कि कोल्ड ड्रिंक कौन सी लेनी है, तो मैंने उसे पूरा कराया, वो कोल्ड लेकर आएगी। अब बाहर आती है के बैक साइड के ऊपर ही हमारा जो है वो जैसे बाहर आ गए लेट दिल्लियाँ जी। और A&W के पीछे मैं आपको बता रहा था KFC है, यानी कि जहाँ पर हम रहते हैं सारा कुछ हमारे घर के बहुत नज़दीक है जी। दिल्लियाँ जी इसी से लेट चलते हैं जी घर, क्योंकि यहाँ पर आप बैठ कर खा नहीं सकते, तो ये गर्म है, तो मैं कह रहा हूँ जल्दी जल्दी चल कर खाएँ। आप घर मुलाकात होती है आपसे। ये हम लेकर आए हैं जी पीसेस वगैरह, और साथ में ये कोल्ड ड्रिंक्स हैं। अब मैं खाता हूँ और बाकी वीडियो आपके साथ बाद में शेयर होती। तो हूँ मैं वीडियो इतने बंद करना जी। अगर मेरा अज का व्लॉग तुम वधिया लगे आवे तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली सर्कल मेरी वीडियो शेयर करना, तो फिर मिलने एक नई वीडियो के नाल। तब तक इजाज़त दो, अपना ख्याल रखो, दुआवां च मैनू याद रखना, तो अल्लाह हाफिज़।